हो ही कब, पर ड्रैगन मारने वाले बिल्कुल नहीं हो। घर वापस चले जाओ, देखना ये अपने ही घर जाए। मुझे इसका किया धरा साफ करना है। वाह क्या जलवा दिखाया, मैंने मजा इतना आ गया। कबाड़ा करने वाला आज तक नहीं देखा। क्या करने जा रहे थे? थैंक यू, मैं तो बस ऐसे ही। आओ! मैंने सच में उसे मारा था। मारा होगा। वो कभी नहीं ये सुनते। कहानी घर घर की है। और जब सुनते हैं तो हमेशा शिकायत की, जैसे किसी ने उनको